वो तो गाइस देखो यहाँ पे क्या है। वाओ डंपर गाइस, वाओ देख सकते हो। वाओ तो यहाँ भी गाइस एक बिग डंपर है। चलो इसको नीचे उतारते हैं गाइस। ओके चलो नीचे उतारते हैं। वाओ इसको चालू भी करके देखेंगे गाइस। वो तो पहले हम इसी को चालू करेंगे। ओके चलो चालू करते। तो गाइस इसको भी लेके चलते हैं। चलो अरे वो देखो गाइस, वाह चलो इसको भी लेके चलते हैं गाइस। स्टार्ट करेंगे चलो। वाह वो तो गाइस देख सकते हो ट्रैक्टर, बिग ट्रैक्टर। वाह तो देखो गाइस कहाँ पे है। वो बिग ट्रैक्टर गाइस, वाह चलो इसको भी लेके चलते हैं गाइस। वाह हमें मिला बिग ट्रैक्टर। चलो इसको स्टार्ट करेंगे गाइस। चलो यही पे स्टार्ट करेंगे। ओके चलो स्टार्ट करते हैं। और देखते हैं गाइस वो क्या है। चलो इसको देखते हैं। वो बिग ट्रक गाइस, वाह देखो गाइस बिग ट्रक। वाह वो चलो इसको लेके चलते हैं गाइस जल्दी से फटाफट। वाह वाह चलो इसको स्टार्ट करते हैं गाइस। ओके ओके तो गाइस और देखते हैं और मिलेगा। ओह ये क्या है गाइस। वाह कार गाइस, मर्सिडीज का वैन। वाह देख सकते हो गाइस हमारा। चलो इसको भी स्टार्ट करेंगे गाइस। वाह तो हमें मिला हमर। चलो इसको स्टार्ट करते हैं गाइस। वो तो स्टार्ट करते हैं गाइस।
ओके चलो और देखते हैं गाइस। वो देख सकते हो गाइस, ये क्या है? वाव, ट्रैक्टर, मिनी ट्रैक्टर गाइस। चलो लेके चलते हैं इसको, स्टार्ट करेंगे गाइस। ओ चलो स्टार्ट करते हैं। ओ देखो गाइस, ओ मिनी जेसीबी। वाव, तो चलो इसको भी ले जाएंगे गाइस, मिनी जेसीबी। वाव, चलो लेके चलते हैं, स्टार्ट करेंगे गाइस। तो हमें मिला मिनी जेसीबी। ओ वाव, तो चलो इसको भी स्टार्ट करते हैं गाइस। तो गाइस वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन दबा देना। तो मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।